वालेकुम वेलकम टू माय चैनल मसालेदार मंजिल विद अलीशा आज मैं आपके लिए बहुत ही मज़ेदार टेस्टी देसी चाइनीज़ की रेसिपी राइस की रेसिपी लेकर आई हूँ इंशाल्लाह आपको सारे घर वालों को बच्चों को बहुत ज़्यादा ये पसंद आएगी वेजिज़ आप अपने हिसाब से जो आपको पसंद हो मटर मुझे अवेलेबल नहीं थे तो वो मिले नहीं तो बाकी जो चीज़ें थी चिकन भी शामिल कर सकते हैं आप इसमें वो आपकी मर्जी है पानी बॉयल कर लूँगी पहले पानी बॉयल होने के बाद इसमें मैंने नमक और राइस शामिल कर दिए हैं इनको तकरीबन मैं 95 फाइव परसेंट कुक कर लूँगी और साथ में मैंने अंडे क्रैक किए हैं दो इसमें पिंच ऑफ सॉल्ट और ब्लैक पेपर शामिल कर दूँगी इसके बाद हल्का सा जो है वो येलो फ़ूड कलर शामिल करूँगी और इनको अच्छे से जो है फेंट लूँगी अंडों को सकते हैं हम येलो फूड कलर बिल्कुल पिंच ऑफ येलो फ़ूड कलर शामिल किया है इसको हल्का सा इसका अंडों का कलर जो है ना वो चेंज हो जाएगा येलो सा इसको अच्छे से फेंट कर जिस कढ़ाई में हमने बनाना है उसी में पहले जो है वो अच्छे से इसको फेंटना है ताकि फ्लफी सा हो जाए हमेशी ने तो जो है हमारे टेस्ट और बट के हिसाब से ना ये हम थोड़ा सा चेंजेस करते रहते हैं डिशेस में जो ट्राई करनी है लेकिन अपने टेस्ट बट के हिसाब से तो इन श्ला उनको बहुत पसंद आएगा जिस कढ़ाई में बनाना था उसमें मैंने हल्का सा ऑयल डाला है और इसमें इन अंडों को डालकर आप देख सकते हैं इसका ब्रिक ब्रिक जो है वो खजूमा टाइप बना लूँगी जब ये कुक हो जाएंगे अच्छी तरह से इसके अंदर ही मैंने जो है अंडे को ना ब्रीक ब्रीक कर दिए पीसीस में डिवाइड कर दिए चूल्हे के ऊपर ही चम्मच की मदद से आप देख सकते हैं छोटे छोटे मैंने इनमें कर दिए अब इसमें से मैंने अंडे निकाल लिए हैं इसमें जो है घी शामिल कर दिया दोबारा से अगर आप नॉन स्टिक में बना रहे हैं तो इसमें जो है दो तीन चम्मच चिनफ है ऑयल के तो नॉन स्टिक नहीं था इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा क्वांटिटी डालनी पड़ेगी कि इसमें मैं जो है लहसुन मैंने चॉप किया हुआ था वो शामिल कर दिया है इसमें हल्का सा जो है वो ज़ीरा शामिल कर दिया मैंने थोड़ा सा बहुत आप लोगों के एशियन टेस्ट बर्ड्स के हिसाब से इंशाल्लाह आपको बहुत ये पसंद आएगी रेसिपी आलू बच्चों की फेवरेट सब्जी शामिल कर दी है इसमें इसको अच्छे से जो है वो मिक्स करूँगी आलू तकरीबन मैंने बॉयल नहीं किए इसी में कुक हो जाएंगे बेहतरीन किस्म के फ्राई जब होंगे ब्रिक ब्रिक मैंने क्योंकि कट किए हुए हैं जो कट तो जब इनको ऑयल के साथ जो है सोते करूँगी तो ये कुक हो जाएंगे ये जा देख सकते हैं सॉफ्ट हो चुके हैं ग्रीन चिली शामिल कर दें इसे बहुत आपके पास अगर ग्रीन चिली वो सॉस हो तो आप वो शामिल कर सकते हैं मैंने ग्रीन चिली शामिल किए हैं चॉप की हुई साथ ही इसमें जो है कैरेट शामिल कर दिए हैं इसको भी जूल कट किया हुआ था ये भी अच्छे से मिक्स करूँगी सोते करूँगी साथ ही ये भी कुक हो जाएगी हमारी बेहतरीन किस्म की कोई भी मैंने वेजेस जो है वो बॉयल नहीं की है बॉयल करने से असर निकल जाता है सारा अच्छे से वॉश की थी लेकिन बॉयल नहीं की थी इसी में हम इसको ना गिला लेंगे सारी सब्जियों को अच्छे से यही है जो टाइम तो लेती हैं आलू और गाजर थोड़ा सा बाकी शिमला और जो है कैबिज वो लास्ट पर शामिल कर करनी है वो ज़्यादा टाइम नहीं उसका सिर्फ जल्दी से कुक हो जाएगी हल्की सी कसर ही उसमें होती है तो वो अच्छी लगती है शिमला में ओवर कुक अच्छी नहीं लगती इसमें जो है चिली सॉस शामिल कर दिया मैंने साथ ही और सिरका शामिल कर दूँगी दो दो टेबल स्पून है तकरीबन और इसमें जो है सोया सॉस शामिल कर दूँगी कच्चे से जो है वो मिक्स करूँगी एक तकरीबन जो है वो मैंने हाफ इसमें जो है चिकन क्यूब शामिल की है ये कोई सा भी आप इसमें शामिल कर सकते हैं पुलाव वाला या फिर जो भी आपके पास अवेलेबल हो या ना हो तो आप इसको जो है चि चिकन पाउडर इसके प्लेसमेंट में शामिल कर सकती हैं हल्का समय इसमें जो है वो तकरीबन वन फोर्थ कप पानी शामिल किया इसमें और इसको दम पे छोड़ दूँगी ये देख सकते हैं राइस भी हमारे साथ साथ अच्छे से जो है वो बॉईल हो चुके हैं इसको हम निकाल लेंगे छान लेंगे इधर कुछ देर के बाद ये देखें पानी ड्राई हो चुका है और जो है वो वेजिज अच्छे से कुक हो चुकी है अब मैं इसमें शिमला मिर्च और जो है वो कैबिज शामिल कर दूंगी आप अपने हिसाब से शामिल कर लीजिएगा जितनी आपको पसंद हो मैंने एक मुट्ठी तकरीबन जो है वो शामिल की है इसमें इसको अच्छे से मिक्स करूँगी इनको अब मैं ज़्यादा कुक नहीं करूँगी क्योंकि ये थोड़ी सी जो है कच्ची कच्ची सी अच्छी लगती है ओवर कोक या फिर फुल कुक अच्छी नहीं लगती शिमला और जो है कैबिज ये देख सकते हैं सॉफ्ट हो चुकी है नीचे हो चुका है ये हमारा मसाला जो है इसमें ऊपर मैं राइस शामिल कर दूंगी अच्छे से पहले इसको जो है वो मिक्स करूंगी ताकि जो मसाले जो हैं हमारे साथ इसके लग जाएं कैबिज के और जो है शिमला मिर्च के इसमें ऊपर से राइस शामिल कर दिए इनको फिला लूंगी राइस शामिल करने के बाद ही और तो ऐसे ही मैं कुक करूँगी अभी जो राइस का पानी है वो भी ड्राई हो जाएगा और ये दम भी अच्छे से आ जाएगा अभी मिक्स नहीं करूँगी तो इसके ऊपर से मैंने अंडे शामिल कर दिए जैसे बिरयानी को दम लगाते हैं ऐसे दम लगा देंगे हम इसके राइस के ऊपर से मैं हल्की सी जो है वो पिंच, दो पिंच के करीब तकरीबन जो है वो काली मिर्च ऊपर से छिड़क दूंगी ताकि जो राइस में भी अच्छा सा जो है वो फ्लेवर आ जाए आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा इन बहुत ज़्यादा इंजॉय करेंगे सारे घर वाले भी बच्चे भी बाजूकात हमारे टेस्ट के हिसाब से नहीं बैठते हैं तो नहीं ज़्यादा पसंद करते लोग इन ये रेसिपी आप ट्राई करेंगे आपको जरूर बहुत ज़्यादा पसंद आएगी और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी आप देख सकते हैं ये मिक्स कर रही करियो कितने ये खूबसूरत लग रहे हैं प्लेट में पड़े हों तो डिश में किसी में कितने ये आप दावत वगैरह में भी इनको इंशाल्लाह बहुत सिंपल से राइस हैं आपको आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा अल्लाह